अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वन टू ऑल। दोस्तों, आज एक नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हाजिर हूं। उम्मीद करता हूं आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है, क्योंकि आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपने नाम की रिंग ट्यून, कोई भी रिंग ट्यून कैसे क्रिएट कर सकते हैं, कैसे बना सकते हैं और उसको अपने मोबाइल की रिंग ट्यून में सेट कैसे कर सकते हैं। सब कुछ दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। तो इसके लिए वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक लाजमी से देखें, ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ सके। और वीडियो को लाइक कर लें और मज़ीद इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। एप्लीकेशन का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसे डाउनलोड कर लीजिए। जी तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है। तो जैसा कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, क्रिएट न्यू। तो रिंग ट्यून लिस्ट जितनी भी आपने यहाँ पर रिंग ट्यून बना रखी हैं वो यहाँ पर आपको मिल जाएंगी। इसके बाद यहाँ पर ऑडियो, यहाँ पर आप कोई भी ऑडियो यहाँ से ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप न्यू रिंग ट्यून बनाना चाहते हैं तो आपने क्रिएट न्यू पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप क्रिएट न्यू पर क्लिक करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। सबसे पहले आपने सिलेक्ट प्रेफिक्स पर क्लिक करना है। तो इसके बाद यहाँ पर आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। हाय हाय, कोई भी यहाँ से मास्टर, मिस, डॉक्टर, जो भी आप यहाँ से चूज़ करना चाहते हैं तो चूज़ कर लें। मैं यहाँ पर मिस्टर यहाँ से चूज़ कर लिया। इसके बाद आपने दूसरे ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसमें भी आप जो भी अपनी रिंग टून का स्टाइल जो है चूज़ करना चाहते हैं, जो भी आप यहाँ से आपको अच्छा लगता है आपने यहाँ से चूज़ कर लेना है। इसके बाद आपने नीचे अपना नाम लिख देना है। तो मैं यहाँ पर अपना नाम टाइप कर देता हूँ। जैसे ही यहाँ पर मैंने अपना नाम लिखा, इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर प्ले करके मैं दिखा देता हूँ। तो जैसे ही मैं यहाँ पर प्ले करूँगा Mr. Bilal, someone is calling you. तो यहाँ Take पर your आपके phone. सामने ये रिंग ट्यून जो है वो चलेगी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ आप इसको सेव भी कर सकते हैं और यहाँ पर आप लोग इसको सेव कर लें अपने मोबाइल में। इसके बाद यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, इसको आप प्ले भी कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं। और नीचे आप लोग रेड कलर का बटन देख रहे हैं, सेट एज रिंग ट्यून। तो आप इसको अपनी रिंग ट्यून की जगह भी सेट कर सकते हैं। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।